1948 में इन तीन लोगों ने कहा कि यूनिवर्स की कोई शुरुआत नहीं है और ना ही कोई एंड है। इस आइडिया को नाम दिया गया स्टेडी स्टेट थ्योरी का। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग यूनिवर्स हमेशा से एक्सपेंड हो रहा है और न्यू स्टार्स और गैलेक्सीज सेम उस ही रेट से वजूद में आ रहे हैं जैसे उनसे पहले वाली गैलेक्सीज वजूद में आई थी। और जैसे जैसे यूनिवर्स एक्सपेंड हो रहा है, इन स्टार्स और गैलेक्सीज के बीच का गैप भी बढ़ता जा रहा है और इस गैप के अंदर न्यू गैलेक्सीज और स्टार्स फॉर्म होकर इस गैप को कवर अप कर देते हैं। इसी की वजह से ये यूनिवर्स सेम ही दिखाई देता है, भले आप किसी भी डायरेक्शन में देखो। और यूनिवर्स की डेंसिटी भी सेम ही रहेगी, यानी कांस्टेंट रहेगी। लेकिन इस थ्योरी को बहुत बड़े लेवल पर डिस्प्रूव किया गया 1964 में माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन के एक्सपेरिमेंट में।